सो फर्स्ट ऑफ ऑल हैप्पी न्यू ईयर टू एवरी वन. आई होप यू गाइज आर एंजॉइंग योर वेकेशंस एंड दिस ईयर यू विल बी एडिंग सम ग्रेट न्यू स्किल्स टू योर बैग्स. एंड विद दैट मोटिव वी आर हेयर विद अनदर सेशन ऑफ एंड्रॉयड स्टडी जैम्स. सो इन दिस सेशन वी विल बी कवरिंग यूनिट 3 टू यूनिट 5 ऑफ एंड्रॉयड स्टडी जैम्स करिकुलम फॉर दिस क्लास ऑफ 2021-2022. माई नेम इज़ कार्तिक पंत. आई एम योर ऐप डेवलपमेंट लीड एट GDSE IIIT भोपाल. या सो वी विल गेट स्टार्ट विद दैट. सो आई होप माई स्क्रीन इज विजिबल एंड आई एम परफेक्टली ऑडिबल. कूल. सो यस सर. ओके थैंक यू. ओके सो आई थिंक मोस्ट ऑफ यू आर फ्रॉम फर्स्ट ईयर. सो इट दे आर क्वाइट चांसेज दैट यू आर नॉट वेरी वेल अवेयर अबाउट दैट. बट वी आर हैविंग एंड्रॉयड स्टडी जैम्स and we are learning about Android app development with Kotlin. So for that matters, we had a curriculum of 6 units, right? So we already covered unit 1 and 2 in previous sessions, and in this unit I will basically be covering unit 3 to unit 5. And it's mostly related to a app that we are building, for that matters, for Android study jams. So and there I'm using navigation and this unit of data persistence. So we will be talking mostly about that, and connecting to internet is I think something very simple, so you can directly keep following along with the documentation and you can get started. For the first year students, if you don't know anything about that, you can also check this out. You can head over to g.co/android/basics, right? So if you go there, so this is exactly the same page that I'm in. So yeah, so this is it. We are learning Android app development with Kotlin. So they basically start from Kotlin basics. Kotlin is the language that we use for Android app development, right? We also use Java, but it's quite out of date. So Kotlin is something new and you can learn it from here, right? So I told you it is g.co/android/basics. Right, so there are 6 units in total that will teach you basics of Android app development basically. So you can go through these units if you wish to complete them. Actually, Android study exams would be ending by 10th of January. So you won't be eligible, I feel you won't be eligible for the rewards that we are getting from Android study exams. But still, you, if you wish to learn, you can learn it from it. Are you saying anything? Is anyone else saying anything? Okay, cool. Right, so yeah. So today what we are doing is we will be seeing one app that we are building for Android study jams. I call it Applications Tracker. So what is the basic idea behind this app is, recently I am in third year. So basically this time I have been applying to many job roles and many companies. So it becomes quite tough to keep track of each company and each job role I applied for, right? So for that matter, I thought of creating an application, Android app, wherein I can store all the applications that I make, right? Like for all the companies that I apply for. So I wanted to keep track of all of that. So for that, I wish to create an app, an Android app, right? So this is basically the app. This is the basic motto behind the app. So how I try to solve this problem is, user can use this app to add all the applications that they are putting in, right? And they can also add status for that, like if you have applied for that job role or not, if you are waiting for a referral or something, right? If you have been rejected or selected, so all of that you can do it here. And depending upon the status of your app, you will get some regular notifications for that. Cool. So if you are looking for a referral, then you should be notified in 1 day or 2 days, right? Like if you got the referral or not. Because what happens is sometimes you ask for referral, then you don't get the referral, and you also forgot that you didn't apply, you were waiting for a referral, and then you actually missed the chance of applying for that role, right? So for all of those problems, I tried of creating this app, Applications Tracker. 1 second. Yeah, cool. Okay, so we will be seeing this app. So I think most of you guys are from first year, so basically this will be something new. So I will take you through Android Studio, that is the IDE we use for Android app development.
And this is basically GitHub. So it would be great we can have a small session about basics of Git and GitHub. So this is basically the Android complete project for Android app that we are building. So I will teach you how you can get the same things in your local machine as well. Cool. So we can do all of that here. Fine. So this is how the app looks. You can add applications from here, right? Then you see all the applications that you have added. Then you can also have details. You can update them, though these features are not yet created, but you can update them, delete them, all of that stuff you can do, right? So this is basically GitHub, if some of you don't know. So GitHub is kind of version controlling app, you can say, maybe, where you create projects, you collaborate with other fellow developers, right? So for creating some projects, right? So like we have created this project. So you can collaborate with me on this project. You can add some code or make changes to whatever is existing here. We can do all of that. So if you guys want to follow along with me or maybe learn a few things about Git and GitHub, then you can check this URL out. So I can send this in your chats. I see if I can do that. Right, so this is basically the GitHub repo. That is the project app I'm working on. So you guys can also collaborate with me on that, right? Let's see if there are some students from second year now. Are there any students from second year? Please switch on your mic and say something. Is there anyone who knows anything about GitHub? Is there anyone from second year? Harsh Gautam, can you hear me? Yes, sir, I can hear you. I can hear you. Am I audible? Which year? Which year are you? Which year are you from, Harsh? Second year? Yes, sir. Second year. So yes. Ask your friends to join as well. Do you know anything about GitHub? Yes. Okay, basically, so if you guys don't know, then we can have a small chat about that as well. Cool. So I hope I show you my GitHub repo, right? So I will show you as well, like how you can get that same project in your local machines as well. Cool. So if anyone wants, they can follow along. So basically, I think you are from first year, so I will have to start from like more beginning. I will show you how to get Git and GitHub in your local machine, so you can do that. Cool. So sir, your mic is muted. Oh, sorry. Okay, cool. So first of all, you need to create your ID on GitHub, right? So you can go to github.com. Cool. And then basically I have my ID, so it is logged in. I don't want to log out now because otherwise I will have to log in again. So if you don't have your IDs, then you can go to GitHub and create ID for yourself, right? Then you need to have Git installed in your machines. I am on Linux, so my step for me would be different. If you are on something else, like if you are on Windows, then you can follow these steps. Basically, you just need to install. So installing is not a tough part or something, right? So you basically need to install Git for yourself. Okay, if you are on Linux, then basically after installing, you can check it like this. You can go to your terminal and do Git version. So it will show you Git version 2.25. If you are not having Git, then it will show command not found or something like that. Cool. So you need to have Git installed in your local machines. Then what you can do is, there are actually, this would go long if I
tell you everything, but you can check on YouTube or something how you can get started with GitHub, right? So the this session is basically not about this. It is going to be about Android app development, but I'm showing you how you can get this project on your local devices, right? So this is basically about GitHub. Now I have I want this code in my local machine. So what you can do is either you can download the zip file for that. I like to use terminal, so I will take this URL basically. Cool, and then I'll go to my terminal. Let's open terminal here in desktop. So I will do git clone and then paste in this URL. So it will clone that project for me, right? So it is here, application stacker, right? So it has all these screens that we all these files that we have here on GitHub. So basically this is how you will clone this project if you want to work on that. I don't think you are yet ready to work on projects like these, but still, if you wish, you can get started with Git and GitHub. It is one of the most important skills that you need to have with you, right? So you need to learn about Git, GitHub. So after this session, maybe you can consider learning about that. So after you are ready with this project, that is Applications Tracker. Let me remove this one. Actually, I have that somewhere else as well. Cool, so it is removed too. Sorry if there is some disturbance. Cool. Okay, now now I think we can jump into Android app development part of the session. Cool, so I will open my Android Studio. Android Studio is the IDE that we use for Android app development. Sir, your mic has been turned off. There was some disturbance, so I switched that off. Sorry. Yeah, so after you open your Android Studio, you can you might not see it here, so let me remove that from it. So you can open after you have actually cloned that project, then you can go to whichever directory you cloned that project to, and then you can open that. For me, it's inside desktop and then GitHub folder inside applications tracker GitHub. So I will open that. So initially it takes some time to load all the dependencies and stuff. Yeah, so it will install all of that. So basically we are building Android app, right? So if someone has joined just now, so that they can have some track of what we are doing. So we have built an Android app, and I want you guys to collaborate with me on that. So for that matter, so I'll be walking you through all the things we have done in this app. And by that way, we will be also covering Unit 3 to Unit 5 of that curriculum as well. So directly jumping into the code would make it, I think, more complex for you. So I will start by showing you this UI that we have here, right? I think you guys can see this. चलो अच्छा तुम लोग बता सकते हो कैसा लग रहा है मतलब ऐसा कोई माइक ऑन करके बोलना चाहे तो anyone wants to say anything? हाँ दिव्यांश feel free to say anything that you wish to. Otherwise this will not be interactive and then it will become boring, so you guys will not enjoy yourself, right? So no sir, just I want to say it is this all seems to be interesting at a spot, but simultaneously it also creating some confusions and some doubts in my mind. Okay, yeah, actually I think I don't know why, but second year chaps have not joined, so like for you, I know it will be something new. I don't think you guys know about Git and GitHub as of now, but there is a club called GNU Linux. They are basically, I think, planning to teach you about that, so you will actually know about Git and GitHub soon. So then things would be easier. So the project would be there. So if you guys want to collaborate, then you can still work on that. So I know like this is a bit complex as of now, but yeah, I think you can see the UI and tell if you like that or not, right?
So okay, if you're sir, thank using you. an app like that, so how do you feel? Like, is UI good or bad? Or yeah, so stuff like that you can add. Yeah, right. Cool. So I will jump to the layout part, right? So you can actually see some things on the screen that would basically engage. Yeah. Sir, is there any difference between GitHub and ReLevel Ban Academy? Yeah, actually, I don't know about ReLevel Ban Academy, whatever you said. I just know about GitHub. I'm not sure. Basically, you can check that on internet. Sorry, I don't know about that. What did you say? Thank you. Okay. I feel yeah, you can check on internet. I haven't used ReLevel or whatever you said. Yeah, Hari, you are raising your hand. Yes. Sir, can we use any other studios like Visual Studio? Actually, I don't think you can run Android on Visual Studio Code. So you need to have Android Studio. That is the only idea, I guess, that supports Android app development. Basically, if you have done Flutter app development, then you can do that on Visual Studio Code. But for native Android app development, you need to have Android Studio. One second. Thank you. Okay, so anyone wants to ask something? Anything else? Okay, cool. So I will show you actually the UI so that we have something on the screen and that would be more engaging, I guess. Otherwise, you will get bored and leave the session. So it is like that, I feel. So I will show you all these layouts that we are having. So Android Studio is kind of a heavy software, so it sometimes it takes a lot of time to get things started. So basically you need to bear with me on that, right? Okay, so this is basically the first screen that we have here. Okay, so this is the top part and this plus button basically, and these things are added later when the, like basically on the runtime of the app. Yeah, so I can show you those lists as well. We have some dummy data present here, so I can show you that as well. Wait a minute. Okay, basically, yeah. One second. So this is all dummy data and this is not the actual app. So in Android app development, what is there is we have a front end part and then the back end part. So front end part is something that your user sees. So it is the user interface, right? So UI of your app. Let's say it is WhatsApp, then you have that green color theme on your mobile phones, right? You see. So all of that comes in your front end part, right? You have a list of all your contacts that you have sent chat messages to. So that is your UI part. And then how, when you click on send button, then how the message is sent, or when you click on that tile, that contact tile, then how the chat screen opens up. So all of that is handled using the using Kotlin, or that is called backend basically, right? So that is backend of your app. So what I am showing you now is the front end part, that is the UI part, right? So how these things get shown on the screen is in the backend part. So I think directly jumping into that backend part would make it tougher. So I'm showing you the UI, right? Cool. So we have created that UI. Okay. So what basically is the idea here is I am showing all the applications that I've made. Let's say there was a role of summer analyst 2022 at Google. So I applied there. So you can add that in this application and all these applications will be shown like this. Cool. So also, like if you guys use Android apps, then you have dark mode and light mode. So it would be great if you guys can tell what you prefer. So is it light mode or dark mode? Anyone wants to tell? Dark mode. Chalo, dark mode. Dark mode. Dark.
ठीक है, तो इस ऐप में भी भाई दोनों मोड्स बनाए, ठीक है, लाइट मोड भी है, डार्क मोड भी है. सो लेट मी शो यू द डार्क मोड ऑफ दिस. या सो एक्चुअली आई कैन नॉट टेल यू एवरीथिंग बिकॉज यू वॉन्ट अंडरस्टैंड, बट बेसिकली यू कैन चेंज द मोड फ्रॉम हेयर, राइट? सो इट इज़ नॉट नाइट एंड नाइट मोड. बेसिकली यू सी डार्क मोड एंड लाइट मोड, बट इन एंड्रॉयड टर्म्स डार्क मोड इज नाइट मोड एंड लाइट मोड इज नॉट नाइट. सो एट नाइट मोड इट लुक्स लाइक दिस. सो ये भी अच्छा लग रहा है क्या डार्क मोड में, या लाइट मोड बेटर था? डार्क मोड बेटर. चलो बढ़िया, ठीक है. सो ये आपका यू आई है बेसिकली. सो आई कैन चेंज फ्यू थिंग्स फॉर यू इफ यू वॉन्ट. लेट्स से यू डोंट वॉन्ट इट, लाइक यू बेसिकली डोंट लाइक गूगल, लेट्स से यू वॉन्ट टू बी प्लेस्ड एट फेसबुक बेसिकली, सो यू आर अप्लाइंग फॉर दैट. So I can change this Google to Facebook. Basically, I think that you will like that. So let me try that. Okay, so this is basically one of the items that you see here, right? So let me change this to night mode as well. Cool. So this is one of the items you see here. Cool. So I can change this Google Summer Analyst to something else. Okay, so it would be great if you can tell what you want me to add here. Maybe Facebook, or not Facebook, Meta, right? Meta. So I think most of you are learning web development. So how about basically front-end engineer maybe? So yeah, so you can see that how all of that is updating in real time, right? So this is basically XML, right? You must have seen this. What is it called, .xml file. So this is XML file. So we create UI for Android app from here, and then we have actually its name is Java, but we are using Kotlin here. So then we have our Kotlin files here, like this one. Yeah, so these all things are backend of your app. So I know it is a bit complex, right? So you will slowly understand all of these things if you start learning about Android app development. So this is basically your UI part, and that is your the backend part, right? Okay, so I changed there, then you can see everything changed here as well. So I have added basically those this while item application here itself, right? I can show you one second. Okay, so here I have mentioned list item, and then I have added item applications. So that is why it is showing all these item applications here, right? I can also give count to it, I feel. Item count. So let's say I want to show only two items. So it will show only two items. So it works like that. So this is about the UI thing. So this basically is a recycler view. So if let's take an example of WhatsApp as well. So you have 100 of contacts. So if you try to render all the 100 contacts at the same time, then it will make your app a bit laggy. Okay, so you might have faced some lag in some heavier apps, I feel, in when you use Android mobile phones, then you will have some lag in heavy mobile apps. Let's say you are playing PUBG, then there is some kind of lag. So there basically it can be because of internet connection as well. But when you use some heavy apps, then there is some problem in rendering as well. So for that matters, we have something called recycler view. So what it does is, so here I have one list item, cool. So what happens is, let's say three items fill the complete screen. So fourth item is present here. Then when you scroll up, then first item is removed. Yeah, and it goes back into the stack. So it works like that. So this way you only render five items at a time, not 100 items at a time. So this way it stops your app from being laggy. Cool. So this is the way Android handles that lag part, right? So it is about recycler view. All of these things are in this curriculum itself, right? So this layout part has a discussion about recycler views as well. Display a scrollable list. So this is about recycler view. So if any one of you is interested in this, then you guys can basically check this out. So if you are joined just now, then it is g.co/android/basics.
So you can find all of this there. Right. Okay, so I basically am logged out, so you are not seeing any badges. So what happens is you complete these units and you get badges. So with by seeing that, you get eligible for some rewards. Cool data. Right, so all of that happens here. So for this session, we were covering a unit of navigation and room database. So I know these terms are like a bit complex for you. You are not yet ready with database and stuff. So you might not understand that. But still, it would be great if you can, if you hear things out, then basically, I think I might be able to generate some interest and you guys start learning about Android app development later. So for that matters, you can see this. If you don't find this cool or if it is too tough, then you can also leave the meeting if you want. No issues with that. Cool. So first of all, let's see what is navigation. Okay. So let me do one thing. I will run this app on an emulator, right? So one second, I'm running the app, then you will understand what emulator is. Sir, what language should we learn for this? So basically Android app development can be done with Java and Kotlin as well, but actually Google also promotes Kotlin. That is why we are teaching Android app development in Kotlin. So if you are starting out now, then I will suggest that you start with Kotlin only. Otherwise, you can do with Java as well, but it is a suggested way to use Kotlin for that matter. Kotlin is also like if you guys know about Python or something, so it is kind of similar, I feel so. You can check that. So this is my app. Actually, I've run this on an emulator. अच्छा किस किस ने emulator use किया आज से पहले कभी? Do you guys? हाँ सब ने games खेलने के लिए किया है. Games खेलने के लिए किया. Very good. किस पे? Blue Stack वगैरह. एक ने उसका किया था PP. Yes sir किया है. बहुत सही बहुत बढ़िया. So वही similar चीज है. तो ये emulator में आप एक Android phone emulate कर देते हो तो whatever app you are creating, so you can have that app on your. You can run that on your desktop or laptop itself, right? So आपको Android phone पे भी आप run कर सकते हो actually real device पे भी, but emulator से आप direct laptop पे भी run कर सकते हो. तो जिन्होंने games खेलने के लिए किया है, मैंने Clash of Clans खेलने के लिए किया है use. आपने किसके लिए किया है बता सकता है बताना चाहे तो? PS4 पे games खेलने के लिए किया था. बहुत बढ़िया. चलो ऐसे है ना, तो games खेलने के जिन्होंने किया है तो वो they know about emulator. So you can have different kind of emulators and you can run these apps. Basically, so this is one provided by Android Studio itself, right? So this is Pixel 3. Pixel का नाम सुना है? Google Pixel. Yes sir. हाँ तो ये वही डिवाइस है. ठीक है ना, आप देखा भी हो सकता है रिजेंबल कर रहा हो, अदरवाइज पता नहीं मुझे. ठीक है, तो ये वही डिवाइस है. सो बेसिकली दिस इज़ दी ऐप. इसने इंस्टॉल कर दिया ऐप. मूव दिस. सो दिस इज़ बेसिकली आइकन फॉर दी ऐप. आई विल ऑल्सो रिमूव दी डेटा. सो you can see actually from the starting how the app looks. कौन-कौन Android ही use करता है? किसी के पास Apple भी होगा? मैं Android. Sir Android. Android. सब मेरे पे. Android sir. Sir Android and. Android. एक मिनट यार, ये कुछ issue हो गया. One second. अर्जय भाई रुक जाओ, क्लोज करते हैं ना, फिर दोबारा ओपन करें. एक्चुअली दीज थिंग्स हैपन विद एंड्रॉइड स्टूडियो. एक्चुअली इट इज आई टोल्ड यू इट इज अ हैवी सॉफ्टवेयर, सो दीज काइंड ऑफ थिंग्स यू कैन लाइक मोस्टली सी विद इट. सो इट इज नॉट अ इशू, आई विल रन इट अगेन. Cool, so ये एक emulator था, right? So it was a Pixel 3a. If you guys know about that, it's cool. Otherwise, it emulates your Android apps, Android mobile phones, so that you can debug your apps, right? So this is the app. Okay.
तो अगर किसी ने किया और डेटा क्लीन, तो ऐसे ही क्लीन करते हो ना आप लोग अपने नॉर्मल मोबाइल फोन्स में भी, यहाँ से स्टोरेजेस एंड कैश में जाके क्लियर कैश क्लियर स्टोरेज, राइट? कैश हाँ, यस सर बेसिकली वही ऐसी, ये भी सेम एंड्रॉयड आपका फोन यस है, सर राइट? चलो बढ़िया. जो ये ऐप थी ना, इसमें हम कहीं बाहर, जैसे मोस्टली क्या होता है कि हम क्लाउड्स वगैरह पे या किसी और डेटाबेस पे, एक्सटर्नल डेटाबेस पे स्टोर करते हैं, तो आपके फ़ोन पे हमेशा डेटा शो होता रहता है, राइट? तो बट इस ऐप में हम लोग लोकली स्टोर कर रहे थे, लोकल डेटाबेस पे. डेटाबेस अगर आप नहीं जानते हो तो कोई बात नहीं है, जस्ट कलेक्शन ऑफ योर डेटा बेसिकली. तो ठीक है, इतना छोड़ देते हैं, कलेक्शन ऑफ डेटा को डेटाबेस बोल दिया लेट से, ठीक है? तो वो आपके लोकली डिवाइस पे स्टोर होता है. तो मैंने अगर क्लीन कर दिया उसे, तो अब आपको ऐप आप खाली दिखेगी, ठीक? सो आई शो अ मैसेज हियर दैट वो यू हैव नथिंग, यू कैन ऐड एप्लीकेशन, ठीक है? कूल. सो अब नेविगेशन वाला पार्ट इधर आता है. सो आई वॉज टीचिंग अबाउट नेविगेशन. सी ये फिर आ गया. ओके क्या नाइस. हाँ सीखे. तो आई वॉज टीचिंग अबाउट नेविगेशन. सो वॉट नेविगेशन इज कि मोस्टली वॉट हैपन्स इज, लेट से टेक एग्जाम्पल ऑफ योर व्हाट्सएप एज वेल. सो जब आप एक कॉन्टैक्ट की टाइल पे क्लिक करते हो, देन आपकी चैट स्क्रीन खुल जाती है, राइट? सो यू नेविगेट फ्रॉम योर कॉन्टैक्ट स्क्रीन टू योर चैट स्क्रीन. सो टू हैंडल ऑल ऑफ दैट, एंड्रॉयड एक्चुअली रिसेंटली डेवलप्ड नेविगेशन लाइब्रेरी. सो वी हैव अ कंप्लीट कलेक्शन ऑफ सम लाइब्रेरीज एंड वी कॉल देम जेट पैक लाइब्रेरीज फॉर एंड्रॉयड. सो वन ऑफ दीज लाइब्रेरीज इज नेविगेशन लाइब्रेरी. कूल. सो यू लर्न अबाउट दैट हेयर इन दिस यूनिट, बेसिकली नेविगेशन वाली यूनिट में आप इसके बारे में सीखते हो, नेविगेट बिटवीन स्क्रीन्स, ठीक है? तो कई बार क्या होता है, डेटा पास करना होता है. जैसे आपने एक कॉन्टैक्ट पे क्लिक किया, लेट्स से मैंने प्रियंका चोपड़ा को मैसेज करना है, राइट? तो उसके कॉन्टैक्ट पे मैंने क्लिक किया, तो अब उसके कॉन्टैक्ट्स में जो चैट्स हैं वही सारी मेरे पास हैं, राइट? सो उसके लिए मुझे डेटा सेंड करना होगा कि आई वांट चैट्स फ्रॉम प्रियंका चोपड़ा. मैं उसके साथ ये डेटा भी सेंड करूँगा कि किस यूज़र के लिए चाहिए. उस तरह से. ऑल ऑफ दैट कम्स अंडर नेविगेशन पार्ट, राइट? वी विल सी हेयर एज वेल. यहाँ पे क्या है कि अभी ये स्क्रीन मेरी ब्लैंक है, यहाँ पे मैं वैसे सारी एप्लीकेशंस की लिस्ट शो करने वाला हूँ, राइट? तो अभी पर है नहीं कुछ मेरे पास. सो आई नीड टू ऐड एप्लीकेशन. सो आई कैन क्लिक हेयर और हेयर. सो आई विल क्लिक हेयर. नाउ आई कैन ऐड एप्लीकेशन. सो लेट्स से आई एम अप्लाइंग टू मेटा, राइट? बता दो या किसी को कोई कंपनी अच्छी लगती हो, मानो किसी का, किसी को कोई सजेशन देना. डीप माइंड. अच्छा ओके भाई, मैंने पहली बार नाम सुना यार, अगर किसी ने सुना तो सॉरी. इंस्टाग्राम. इंस्टाग्राम, चलो ठीक है, इंस्टाग्राम में चलते हैं ना. इंस्टाग्राम का नाम सुना है, ठीक है? तो क्या बनना चाहते हो इंस्टाग्राम में 4 साल बाद, कहाँ देखते हो खुद को? इन्फ्लुएंसर. चलो ठीक है, इन्फ्लुएंस. खैर अप्लाई नहीं करता यार कोई इन्फ्लुएंसर बनने के लिए, ठीक है? तो चलो इन्फ्लुएंसर बनने के लिए अप्लाई किया तुमने, ठीक है? तो जॉब यूआरएल भी डाल देते हैं. मोस्टली अभी आपको नहीं समझ आ रहा होगा, बट जब आप अप्लाई करते हो ना किधर पे, तो फिर वहाँ पे एक जॉब पोर्टल होता है, उसके कुछ आईडीज रहती हैं, जॉब की आईडी होती है, देन यू हैव अ यूआरएल फॉर दैट, ठीक है? तो उस मोटो से बनाया गया था, बट ठीक है कोई बात नहीं, मुझे के लिए भी कर सकते हैं. तो यहाँ मैं ऐड कर देता हूँ कुछ, ठीक है? ये खोल देता. नोट्स में मैं कुछ डाल सकता हूँ, जैसे कि आई आस्क फॉर रेफरल फ्रॉम, जैसे अपनी आईडी डाल देता हूँ, लिंक्डइन आईडी. ठीक है, तो मतलब आई डोंट नो इफ यू आर फीलिंग लाइक आउट ऑफ ट्रैक, बट ऐसा होता है कि मोस्टली जब आप जॉब्स के लिए अप्लाई करते हो, तो इट इज़ बेटर यू अप्लाई विद रेफरल्स, बिकॉज दैट पे आपका जो रेज्यूमे होता है वो शॉर्टलिस्ट होने में आसानी होती है. तो फॉर दैट यू आस्क फॉर रेफरल्स, राइट? सो मैंने ऐड कर दिया कि मैंने रेफरल किससे मांगा है. लेट्स से कार्तिक पंत से मैंने रेफरल मांगा. सो मैंने उनका यूआरएल ऐड कर दिया नोट्स में. बाकी इंस्टाग्राम पे अप्लाई किया था एज फॉर द पोस्ट ऑफ इन्फ्लुएंसर, ये ऐड कर रहा हूँ मैं डेटा, बाकी सब मेरे मन पे है, ठीक है? तो अभी स्टेटस क्या है मेरे जॉब का, आई एम वेटिंग फॉर अ रेफरल, सो आई कैन चूज दैट और देर आर अदर स्टफ एज वेल. सो या ऐड एप्लीकेशन किया. सो यू कैन सी दैट एप्लीकेशन वो सक्सेसफुली एडेड, एंड देन यू कैन सी दैट एप्लीकेशन एडेड, राइट?
ठीक है, तो ये यूआई हमने यहाँ पे बनाया, यू कैन सी दैट दिस इज जस्ट डमी डेटा एंड दिस इज द एक्चुअल डेटा दैट यू हैड। सो अब क्या है कि अगर मैं ऐप को क्लोज करके रिमूव भी कर देता हूँ, देन स्टिल दैट डेटा इज अवेलेबल। आप लोगों के लिए अभी ना कोई अच्छी बात नहीं होगी, मतलब कि ये तो नॉर्मली होता ही है ना हर ऐप में कि हम कुछ ऐड करते हैं तो वो हमें बंद करके दोबारा खोलने पे भी दिखनी चाहिए, बट व्हेन यू आर डेवलपिंग दिस ऐप तो दिस इज अ काइंड ऑफ अचीवमेंट यू कैन से, मतलब इतना आसान नहीं है कि इसके पीछे का जो बैक एंड पार्ट है। सो अगर आप डेवलप करते हो तो यू विल अंडरस्टैंड देर इज अ लॉट ऑफ पेन गोइंग बिहाइंड दिस। सो ठीक है, तो ये इस तरह एप्लीकेशन ऐड हो गई है। ठीक है, तो अब मैंने क्या किया कि मैं स्क्रीन से, मैंने जब प्लस साइन पे क्लिक किया था तो आई वेंट टू दिस स्क्रीन। सो ऑल ऑफ दिस कम्स अंडर नेविगेशन टाइप इज कूल। सो हाउ डू वी डू दैट? सो नाउ आई विल टेक यू टू दैट बैक एंड कोड, राइट? आपको अच्छा लगे, लेट्स ट्राई टू मेक दैट इंटरेस्टिंग। सो अब आसान हो गया काफ़ी ज़्यादा आफ्टर दैट नेविगेशन लाइब्रेरी। So you can also visualize all of these things, right? So here we have a nap graph. Yeah, I will show you. Okay, so this is basically graphical representation of this. Kya hai ki, this is my applications fragment. Okay, so these are fragments actually. Each screen is called fragment. There are activities and there are fragments. So अभी आपको बताने का आई डोंट थिंक इट्स मच यूज, बट दीज आर फ्रेगमेंट्स, राइट? सो दिस इज बेसिकली ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन ऑफ ऑल ऑफ दिस। दिस इज माई एप्लीकेशन पेज वेयर आई लिस्ट ऑल दी एप्लीकेशंस। सो वॉट आई वॉन्ट इज आई वॉन्ट टू नेविगेट फ्रॉम दिस पेज टू एड एप्लीकेशन फ्रेगमेंट, राइट? सो दिस इज द स्क्रीन यू गेट आफ्टर क्लिकिंग ऑन प्लस साइन। सो मैंने ये ग्राफ क्रिएट कर दिया, ठीक है? तो मैं इस स्क्रीन से एप्लीकेशन फ्रेगमेंट से ऐड एप्लीकेशन फ्रेगमेंट पे जाना चाहता हूँ। अब इस एक्शन का एक नाम है, दिस इज कॉल्ड एक्शन एप्लीकेशन फ्रेगमेंट्स टू ऐड एप्लीकेशन फ्रेगमेंट। सो एक्चुअली उतना यूज़ का नहीं है आप लोगों के भी, बट ठीक है। तो मैं इस स्क्रीन से इस स्क्रीन पे जाना चाहता हूँ, सो आई हैव मेड दैट ग्राफिकल। कूल, सो अगर मैं यहाँ पे एक और स्क्रीन ऐड करता, सो मैं इसको पकड़ के उधर ऐसे अटैच कर सकता हूँ। सो दिस इज़ व्हाट आई हैव डन हियर, राइट? अभी मैं इसे मैस नहीं करना चाहता वरना पीछे का कोड ख़राब हो जाएगा, फिर हो सकता है चलना बंद हो जाए, राइट? ठीक है, तो फर्स्ट रूल ऑफ प्रोग्रामिंग कि जो चल रहा है उसको नहीं छेड़ना है, ठीक है? जो नहीं चल रहा है उसको छेड़ते रहो मस्त, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन जो चल रहा है और उसको नहीं छेड़ना है ना, फिर वो गड़बड़ हो जाएगा तो बात ख़राब हो जाएगी, ठीक है? सो ये हमारा नैप ग्राफ है। आप यहाँ पर डिफाइन कर सकते हो अपना नेविगेशन। तो मैं यहाँ से दो स्क्रीन पे जा रहा हूँ बेसिकली। सो या एक तो ये स्क्रीन है जो आप यहाँ प्लस साइन क्लिक करने पे ऐड न्यू एप्लीकेशन वाली स्क्रीन है। एक इस स्क्रीन पे क्लिक करने के बाद आपकी इस एप्लीकेशन का डेटा है जहाँ से आप अपडेट भी कर सकते हो फ्यूचर में। अभी तो अभी ऐड नहीं किया मैंने वो, ठीक है? तो ये दो चीज़ें मैंने यहाँ डिफाइन की हुई थी ग्राफिकली। ओके, मैंने क्लिक कर दिया शायद। Let's leave this. Cool. Yeah. So, ये दो स्क्रीन्स पे मैं जा रहा हूँ। So this comes under navigation. If you are doing those units, then you will understand all of this. अगर कोई second year वाला है who was following along, then I think you know about this. Otherwise, it's fine. You can check these units out and then you will also learn about this. Cool. So यहाँ पे आप graphically बता सकते हो कि आप क्या एक्चुअली में चाहते हो। तो अगर आप इस स्क्रीन से ऐड एप्लीकेशन स्क्रीन पे जाना चाहते हो तो यहाँ से यू कैन ऐड अ फ्रैगमेंट, राइट? दिस इज कॉल्ड अ डेस्टिनेशन। लेट्स से आई ऐड अ एम्प्टी प्लेस होल्डर। लेट्स से दिस इज आल्सो अ स्क्रीन, दिस इज नॉट वन ऑफ द फोल्डर, वन ऑफ द फ्रैगमेंट्स दैट आई ऑलरेडी हैव। कूल, सो मैंने यहाँ पे कई सारे लेआउट्स बना रखे हैं, ठीक है? ये लेआउट का डायरेक्टरी है, इसके अंदर देखो ये मैंने आपको अभी दिखाया एप्लीकेशन फ्रैगमेंट। कूल, सो वो ये वाला है ना, ऐड एप्लीकेशंस के लिए फ्रैगमेंट ऐड एप्लीकेशन का है, ठीक है? तो ऐसे ही मेरे कई सारे फ्रैगमेंट्स हैं, ये अभी मैंने एम्प्टी डाल दिया है। सो लेट्स से ये भी एक स्क्रीन थी और मैं इस स्क्रीन से इधर जाना चाहता हूँ, तो आई विल होल्ड दिस एंड ड्रैग इट टू हियर, राइट? सो मैंने एक एक्शन ऐड कर दिया। कूल, अगर हम इसका कोड देखेंगे तो ये यहाँ भी ऐड हो गया होगा।
see, you can see this action added here. Action add application fragment to placeholder. Placeholder क्या है? ये मैंने empty fragment बन गया है जो है नहीं. अभी मैं इसको remove कर दूँगा, otherwise बिना बात issue होगा ना, जो चल रहा है उसको ख़राब नहीं करना. cool. इसको delete कर देते हैं. तो दिस इज बेसिकली ये आपके ग्राफिकली देखने के लिए. अभी खाली इतना ऐड करने भर से चलने नहीं लगेगा. सो व्हाट यू नीड टू डू इज, अब मुझे हर बटन पे ऑन क्लिक भी हैंडल करना होता है, राइट. सो जैसे ये प्लस वाला साइन है, दिस इज़ अ बटन, ठीक है. सो आपके एंड्रॉयड ऐप्स में आपने देखे होंगे कई बटन्स होते हैं, कई लिस्ट स्टाइल थी उस पर क्लिक करने पर. सो ऑल ऑफ दैट हैज सम ऑन क्लिक लिसनर्स, ठीक है. तो वेन द यूजर क्लिक्स ऑन दैट, देन यू नीड टू परफॉर्म सम एक्शन. So that is done in on click listeners. Let me show you that Kotlin code which does all of that. We go here. Actually अभी तो शायद आप लोग इतनी सारी files देख के भी डर रहे होगे कि इतनी सारी files से तो पता कैसे चलेगा, right? कहाँ जाना है. But this is basically most organized way of doing this. So अगर जब आप करने लगोगे then it will become easier, right? So these are my fragments. तो कोई बताना चाहेगा इस fragment का नाम क्या था इन तीनों में से, कोई अगर फॉलो कर रहा हो अभी तक तो? कोई है भी कि सब चलेगा? सर बस थोड़ा कंटिन्यू. सर है सर, उन्हें एप्लीकेशन ऐसे बनाए रखो है ना साथ, क्या पता मजा आने लगे तो चालू करो. कहीं डर के भागना नहीं भाई, है ना. ठीक है, ट्राई करना आप लोग अभी, ट्राई कर सकते हो. अभी बहुत टाइम है आप लोग के पास, एंड्रॉइड डेवलपमेंट को सीखना चाहे तो वहां से सीख सकते हो. ठीक है, अगर किसी को समझा तो भी टाइम लेंगे तो चलेगा ना एक दो साल? हाँ भाई बिंदास चलेगा. तुमको देखो, मैं जब आया था ना फर्स्ट ईयर में, तो मुझे करना था ये सब, मतलब मुझे ऐप्स बनानी थी. आप लोग ऐप्स देखते हो तो ऐसे मन करता होगा ना कि हम भी खुद अपने लिए ऐप्स बनाए. तो अगर वैसा मन करता है कि पबजी खेलता हूँ मैं रोज़, तो पबजी जैसा गेम बनाना है मुझे, तो यू कैन ट्राई लर्निंग अबाउट गेम डेवलपमेंट, राइट. तो ऐसा नहीं है कि आप हमेशा हर चीज़ प्लेसमेंट को ध्यान में रख के करो, ठीक है, कि प्लेसमेंट चाहिए तो मुझे तो सी पी करनी है. तो ऐसा नहीं है, आपको हो सकता है कि किसी को पबजी जैसा गेम बनाना है ना, लाखों की जगह करोड़ों में खेलना हो, तो वो सब चीज़ें भी आप सीख सकते हो. तो अगर किसी का मन है एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट का तो आप लोग बिल्कुल सीख सकते हो, बिल्कुल अपना टाइम लो एक दो साल जितना मन करे, प्रॉब्लम नहीं उसमें. ठीक है, क्वेश्चन था. हाँ भाई पूछो. ई पेमेंट रजिस्ट्रेशन जैसा कोई ऐप बनना कितना हार्ड हो सकता है? मतलब जैसे तुमको क्या बनाना है? ई पेमेंट, हाँ, जैसे ई गेटवे होना चाहिए और ऊपर से रजिस्ट्रेशन टाइप एज एन इवेंट. ई मतलब तुमको क्या पेटीएम ऐप बनानी है, या तुमको मतलब ऐसे किसी दुकान वाले को पेमेंट एक्सेप्ट करवाना है, सब कुछ करना है? कोई मेरा ऐप खोलता है उसमें रजिस्ट्रेशन करना चाहता है और उसमें उसको रजिस्ट्रेशन के लिए एक एक्स अमाउंट पे करना पड़ता है. ठीक है, तो एक्चुअली कई चीज़ें होती है ना, तो आप क्या करते हो कई चीज़ें कि लेट से मुझे सॉर्ट करनी है एक लिस्ट, ठीक है, एरे सॉर्ट करना है. ठीक है, तो हर बार मुझे एरे सॉर्ट करना है तो मैं स्क्रैच से एक नई एल्गोरिदम नहीं बनाने लगता हूँ ना. तो कुछ एल्गोरिदम्स बनी हुई हैं या फिर कुछ फंक्शंस पहले से हैं मेरे पास, जैसे सॉर्ट फंक्शन है तो मैं सॉर्ट फंक्शन यूज़ कर लेता हूँ, राइट. वैसे ही अगर आपको इतना ही बनाना है जितना तुमने बोला कि यूज़र रजिस्टर करे और एक्स अमाउंट पे करे, तो तुम नेट पे जा सकते हो उधर. ठीक है, एक एपीआई होते हैं, रुक जाओ. पेमेंट गेटवेज होते हैं एक्चुअली. ई गेटवे और पेमेंट गेटवे फ़र्क होता है क्या? ई गेटवे या ई पेमेंट गेटवे होता होगा बेसिकली, मतलब इलेक्ट्रॉनिक ये पेमेंट गेटवे बेसिकली. ये रेजर पे एक्चुअली काफ़ी फेमस है, राइट. सो ये आपको ये सारी सर्विसेज देते हैं. तो जैसे आप एयरटेल में भी अगर पेमेंट करते हो ना, अब एयरटेल का काम जैसे क्या है, आपको टेलीकम्युनिकेशन सर्विसेज प्रोवाइड करना है. तो अगर वो भी इस पेमेंट वाली चीज़ में घुसेगी तो वो ज़बरदस्ती अपना टाइम वेस्ट करेगी, राइट. तो फिर उसके लिए कई चीज़ें होती हैं, जैसे रेजर पे है आपके पास. तो अगर खाली इतना ही करना है कि यूज़र रजिस्टर करे और आपको कुछ पे कर सके, तो आप यहाँ पे अपना अकाउंट बना सकते हो. देन देर आर सिंपल APIs जिनको आप इंटीग्रेट कर सकते हो. तो कितना हार्ड होगा, तो मुश्किल से 2-3 घंटे का काम होगा, है ना. एक ऐप बन जाएगा. हाँ बन जाएगा, 1-2-3 घंटे में. बस उसको फिर हमें ये कंसिस्टेंटली अपडेट रखना पड़ेगा, नथिंग एल्स.
देखो अगर तुमको सच में कोई बिजनेस क्रिएट करना है ना, तो बेसिकली ऐप फर्स्ट चीज़ नहीं है, पहले आपका आइडिया है, जो भी आपका आइडिया है तो वो आपका अच्छा आइडिया है, तो उसके बाद आई डोंट थिंक, उसके बाद तो आप मेरे जैसे या डेवलपर्स या ऐसे ऑनलाइन डेवलपर्स ढूंढ सकते हो, तो 5-6 हज़ार में काम करा सकते हो, बाकी उनका जो भी लगता हो है ना उतना। तो अगर आपका आइडिया कुछ है आपके पास कि मुझे दुकानों को सबके पास अपना एक पेमेंट गेटवे टाइप होना चाहिए कि डायरेक्टली उस दुकान की ऐप हो जिससे वो पेमेंट एक्सेप्ट कर सके, तो फिर अगर वो आइडिया है और लगता है कि काफ़ी सक्सेसफुल है, तो ऐप बनाने में उतना टाइम नहीं लगेगा। ऐसी कई सारी सर्विसेज पहले से हैं, जैसे रेजर पे है, तो यू कैन सिंपली मेक अ ऐप। ये यूआई बनाने में कितना टाइम लगेगा, ज़्यादा नहीं लगेगा अगर आपको आता है तो। तो अगर हमने 5-6K में किसी से बनवा के ले लिया ऐसे, पर हम लोग देखते हैं कि गोडैडी जैसे बहुत सारे डोमेन्स हैं कि जो हमको बोलते हैं कि मंथली पेमेंट करके हम आपका मैनेज करेंगे वेबसाइट, नहीं तो ऐप। तो हमारा सिर्फ आइडिया होना चाहिए, बाकी वो लोग मैनेज करेंगे जैसे हम कहेंगे, ऐसा होता है। आप कर सकते हो यार, अगर भाई कोई आइडिया बहुत धांसू है, तुमको लगता है कि टर्नओवर मंथली आ रहा है 50-60 हज़ार, तो 5-6 हज़ार इन लोगों को देने में कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना? हाँ वो तो एक एक पार्ट हो गया बस। मतलब अगर मैंने बनवा के लिया किसी से 5-6K में, सपोज किसी बंदे से, और मैंने बोला मतलब गोडैडी और ऐसे बहुत सारे डोमेन्स होते हैं जहाँ पे वो ये करते हैं बैकएंड डेवलप, मतलब मैनेज करते हैं, तो वो लोग सर ओके, हाँ देंगे कर सर, सकते जो भी हो। हमारा आइडिया होगा। हाँ तो लेकिन अभी क्या है ना भाई, अभी MBA की क्लास नहीं चल रही है, अभी एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट चल रहा है, तो अभी हम उस तरफ गए ना तो थोड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी, तो मैं उससे पहले ख़त्म कर देता हूँ। 6:30 से 8 का टाइम अपने पास, तो वो तो आपका अगर कोई अच्छा आइडिया तो गो अहेड विद दैट। अगर आप पेमेंट गेटवे का इंटीग्रेट करने के लिए पूछ रहे थे एंड्रॉयड ऐप में, तो वो वहाँ से कर सकते हो, ऐसे कई हर चीज़ के लिए होता है कुछ ना कुछ, आप नेट पर चेक कर सकते हो, कैन डू दैट राइट। उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, उतना टफ नहीं है। ठीक है, तो मतलब अभी कोई भी नेविगेट बिजनेस एक दिन में चालू कर सकता अगर आइडिया हो तो। यार, ऐसे तो नहीं होता भाई मतलब नहीं नहीं यार। मतलब आइडिया हो तो ये एक दिन में हो सकता है, 2-3 घंटा प्लस। चलो भाई, मैं तुमको खुश करने के लिए बोल देता हूँ कि हाँ हो सकता है, ठीक नहीं है, बट नहीं हो खुश करने के लिए, मतलब आप जो सही बोलेंगे मैं मान लूंगा, नो प्रॉब्लम। भाई। ऐप लास्ट पार्ट है ना आपका आइडिया, जैसे अगर मेरा ब्यूटी पार्लर खोलना है मुझे, तो मैं डायरेक्टली ऐप नहीं बनाने लगूंगा ना, पहले मैं लोकल अपना ब्यूटी पार्लर खोलूंगा, उसकी जगह खोलूंगा, है ना, फिर मैं अपने कस्टमर्स बनाऊंगा 10-5, तो एक दिन का काम तो नहीं है। हाँ ऐप बनना 1-2 दिन का काम है हाँ वो बेसिकली। ऐप बनने की बात कर रहा था। हाँ ठीक है, तो ऐप 1-2 दिन में बन जाएगी, बनाना तो प्लीज़ मुझे अप्रोच करना, है ना, मैं हेल्प कर सकता हूँ। ठीक है, आपका नाम सर? कार्तिक पांत सर नंबर करेंगे दोगे तो मतलब कनेक्टेड कैसे रहो, मतलब ऐसे पूछ रहे हो। भाई, लिंक्डइन पे सर्च कर लेना है ना, वरना आई फील आप सीनियर से पूछ लेना अपने, वो आपके साथ लिंक शेयर कर देंगे, वरना आप GDSC की ऑफिशियल वेबसाइट पे चले जाना, वो भी चेक कर सकते हो चाहे तो। कार्तिक पंत हाँ ठीक कर सर, तो आपसे कनेक्ट करने के लिए लिंक्डइन वगैरह पे ही कनेक्ट होना होगा, मतलब ऐसे हैं? नहीं यार भाई, व्हाट्सएप कर लेना यार। ठीक है, अभी आई थिंक यार अभी हमें उसको स्टेक करना चाहिए, ठीक है, एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट ले लेना मेरे से बाद में नंबर, ठीक है, ओके सर, थैंक यू। थैंक यू। ठीक है कूल, तो हम नेविगेशन देख रहे थे राइट, सो अब मुझे क्या हैंडल करना था, मुझे इस पे ऑन क्लिक हैंडल करना था कूल, तो ये स्क्रीन थी एप्लीकेशंस फ्रैगमेंट, सो लेट्स सी कैसे हम नेविगेशन वाला काम करते हैं राइट। सो बेसिकली ऑल ऑफ दिस इज अ बिट टफ, बट यहाँ पे हमारा एक बटन है ऐड एप्लीकेशन बटन। सो हाउ डू यू, अगर कोई वेब डेवलपमेंट कर रहा है तो आप जावास्क्रिप्ट से अगर किसी अपने कॉम्पोनेंट को अगर टारगेट करते, तो गेट एलिमेंट बाई ID और समथिंग लाइक दिस इज देयर एज वेल राइट। कोई करता है क्या वेब डेवलपमेंट? भी तो उसके लिए HTML और CSS करने को बोला, मैं जावास्क्रिप्ट के लिए बाद में आएगी, जावास्क्रिप्ट बाद में आना। अच्छा चलो, जब आना जावास्क्रिप्ट में, तो आप देखोगे कि अगर आपको किसी बटन क्लिक को हैंडल करना है तो यू नीड टू फाइंड दैट बटन राइट। सो आप कैसे फाइंड करते हो, उनकी IDs के थ्रू फाइंड करते हो। तो यहाँ मेरा ये फ्रैगमेंट एप्लीकेशंस वाली स्क्रीन है, नॉट इन दिस वन, सो सेकेंड चलिए क्या। ओके, तो ये मेरे पास स्क्रीन है, इसमें भी बटन नहीं, ये बटन किस स्क्रीन पे यार, 1 मिनट।
ओके सॉरी सॉरी, ये गलत स्क्रीन पे आ गया, सॉरी सॉरी। हाँ ये एक्टिविटी मेन में, कूल वन सेकेंड, ये मेन एक्टिविटी है मेरी, इसके अंदर मेरे पास ये बटन है राइट। इसके पास देखो एक आईडी है, ऐड एप्लीकेशन बटन राइट। तो अगर मुझे इस बटन पे ऑन क्लिक इवेंट को टारगेट करना है, ठीक है, अगर यूज़र ने क्लिक किया और मैं उसे टारगेट करना चाहता हूँ, तो मुझे ये बटन पे ऑन क्लिक इवेंट लिसनर अटैच करना होगा। तो ये मुझे कहाँ से मिलेगा ये विजेट? इसकी आईडी के थ्रू मिलेगा राइट। तो मैं अपने एक बार मेन एक्टिविटी में जाता हूँ। हेयर यू कैन सी दिस ऐड एप्लीकेशन बटन, सो दिस इज़ दी सेम, आई एम टारगेटिंग इट थ्रू इट्स आईडी राइट। अगर मैं यहाँ पे इसकी आईडी चेंज कर दूंगा, लेट्स से मैं इसकी बटन की जगह ऐड एप्लीकेशन लेट्स से गोला कर देता हूँ, कूल। तो यहाँ मुझे करना होगा डिंग डॉट ऐड एप्लीकेशन गोला, सो दिस विल वर्क। ठीक है, अभी थोड़ा इशू हो गया, ठीक है, यहाँ पे भी चेंज करना पड़ेगा। लेट्स से इधर देखो काम करने लगा है ना, तो ऐड एप्लीकेशन गोला, इसकी आईडी के थ्रू मैं उसे टारगेट कर रहा हूँ। यहाँ मैंने क्या किया, अपना ऑन क्लिक लिसनर अटैच कर दिया। सो हाउ डू वी डू दैट, वी नीड टू क्रिएट अ नैप कंट्रोलर। सो आपका जो भी बाकी नेविगेशन है वो सब इस नैप कंट्रोलर के थ्रू क्रिएट होता है, एंड देन व्हाट वी डू इज नेविगेट थ्रू दैट एक्शन वी क्रिएटेड। मैंने आप लोगों को वहाँ नैप ग्राफ में एक एक्शन अटैच करके दिखाया था, तो उसका यही नाम था ना, एक्शन एप्लीकेशन फ्रेगमेंट टू ऐड एप्लीकेशन फ्रेगमेंट। अगर नहीं याद हो तो फिर से दिखा देता हूँ। तो ये एप्लीकेशन फ्रेगमेंट से ऐड एप्लीकेशन फ्रेगमेंट में ये जो है इसका नाम है, क्या नाम है इसका, यहाँ पे आपको आईडी दिख रही होगी, एक्शन एप्लीकेशन फ्रेगमेंट टू ऐड एप्लीकेशन फ्रेगमेंट। ठीक है, तो इसको इसके इस पर एक फंक्शन है डॉट नेविगेट, उसमें आप ये पास कर दोगे तो आपका वो काम अपने आप हैंडल हो जाएगा। अदरवाइज पहले हमें क्या करना पड़ता था, वी नीडेड टू क्रिएट इंटेंट्स राइट। तो मैं ऐसे क्रिएट करता है, इंटेंट इज इक्वल्स टू इंटेंट, देन मैं इस फ्रेगमेंट का नाम डालता, देन ओके, सो दैट इज बिटवीन एक्टिविटीज, इंटेंट इज बिटवीन एक्टिविटीज। अदरवाइज अब मुझे क्या करना पड़ता, मेरे पास एक फ्रेगमेंट का स्टैक होता है ओके जैसे क्या अभी आपको ये वाला फ्रेगमेंट दिख रहा है ओके, व्हेन यू क्लिक ऑन दिस प्लस आइकन तो जो दूसरी स्क्रीन आई एक स्टैक डेटा स्ट्रक्चर होता है, आई डोंट नो हाउ मेनी ऑफ यू नो दैट। ठीक है, स्टैक एक डेटा स्ट्रक्चर होता है। तो पहले आपकी एप्लीकेशंस वाली स्क्रीन दिख रही थी, देन उसके ऊपर ऐड न्यू एप्लीकेशंस वाली स्क्रीन आ गई। व्हेन आई क्लिक ऑन बैक बटन राइट, ये बैक बटन है, इस पर मैंने क्लिक किया, सो वो स्टैक से पॉप हो गई राइट। स्टैक क्या होता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट। किसी को स्टैक के बारे में पता है? हाँ, प्रोसीजर से पढ़ा था मैंने एक बार, स्टैक्स में मतलब एक ही पर कर देते हैं ना, उसका कोई ऊपर से देते हैं तो वैसा होता है। नाइस, ठीक है, तो स्टैक जैसे क्या होता है, अगर आप प्लेट्स को रख रहे हो एक के ऊपर एक, प्लेट का स्टैक बना रहे हो, तो जो आप लास्ट में सबसे ऊपर रखते हो सबसे पहले वही उठा के यूज करते हो, है ना। ठीक है, जैसे ठीक है, तो वही सेम चीज़ है। तो अगर आप स्क्रीन्स का स्टैक बना रहे हो, तो आपने पहले जो स्क्रीन के ऊपर जो पहली स्क्रीन ऐड की, जब पॉप करोगे तो पहले वही पॉप होगी। तो यहाँ मैंने ऐड की, देन मैंने यहाँ से पॉप कर दी राइट, तो वो बाहर निकलेगी, दोबारा मेरी स्क्रीन दिखने लगी। सो वो सब काम हैंडल करने के लिए फिर मुझे फ्रैगमेंट ट्रांजेक्शन्स करने पड़ते थे, काफ़ी चीज़ें होती थी, तो वो सब चीज़ें रिमूव हो गई यहाँ पे नेविगेशन वाली लाइब्रेरी के थ्रू जो मैंने बताया। अगर आपको अभी नहीं समझ आ रहा है, देन यू कैन कंप्लीट दैट यूनिट, यूनिट 3। जो लोग पहले की कंप्लीट कर चुके हैं दे कैन गो विद दैट, अदरवाइज यू कैन स्टार्ट डूइंग फ्रॉम स्टार्टिंग राइट। सो अगर आपको अभी नहीं समझ आ रहा है, देन आपको पढ़ के थोड़ा समझ में आ जाएगा। ये आई थिंक आई एम ऑडिबल राइट? यस सर, ओके कूल। ठीक है, तो जिसको अभी नहीं समझ आ रहा है वो नेविगेशन वाला पढ़ सकता है। तो दिस इज बेसिकली नेविगेटिंग बिटवीन स्क्रीन्स। तो मैंने आपकी एप्लीकेशन फ्रेगमेंट से ऐड एप्लीकेशन वाले फ्रेगमेंट पे नेविगेट करके दिखाया राइट। ऐसे ही सिमिलरली यहाँ पे अगर मैं आइटम पे क्लिक कर रहा हूँ, तो इस आइटम से इस वाली स्क्रीन पे आ गया, दिस इज ऑल्सो समवॉट सिमिलर। तो यहाँ पे हमारा एप्लीकेशन फ्रेगमेंट है, इसमें मेरा जो एक आइटम था, वन सेकेंड ओके, यहाँ पे फाइंड नैप कंट्रोलर,
नेविगेट टू दिस एक्शन. देखो अब यहाँ पे एक एक्शन डिफाइंड, ओके ये थोड़ा टफ है तो इसको भी रहने देते हैं. यहाँ भी सिमिलर है, एक एक्शन मैंने डिफाइन किया, एक्शन एप्लीकेशन फ्रैगमेंट टू एप्लीकेशन डिटेल्स फ्रैगमेंट, यू कैन सी दिस नेम राइट. सो वही सिमिलर चीज़ एक्चुअली, थोड़ा सा डिफरेंट है. यहाँ पे देखो मैं इसके साथ में डेटा भी पास कर रहा हूँ राइट. सो दिस इज बेसिकली वॉट यू डू विद नेविगेशन लाइब्रेरी, अदरवाइज आपका ये सब चीज़ें टफ हो जाती. अब जैसे मुझे क्या पास करना था, अब मैंने इस लेट मी एड वन मोर एप्लीकेशन हियर देन यू विल अंडरस्टैंड बेटर. तो यहाँ पे कंपनी नेम डाल देते हैं, टेस्ट टेस्टिंग इंजीनियर, ये जॉब यू आर एल डाल देते हैं. तो यहाँ मैंने कुछ कुछ ऐसी रैंडम डेटा डाल दी, तो उसको भी चेंज कर देते हैं राइट. तो आपकी एप्लीकेशन इधर ऐड हो गई ठीक है. तो अब मैं चाहता हूँ कि जब मैं इस एप्लीकेशन पे क्लिक करूँ तो वही डेटा खुले जो उससे रिलेटेड है राइट. तो मुझे इसके साथ पास करना होगा ना, जैसे वहाँ प्रियंका चोपड़ा की चैट खोलनी थी तो मुझे पास करना पड़ता कि प्रियंका चोपड़ा की चैट खोलो राइट. तो सिमिलरली मुझे यहाँ पे इसकी एप्लीकेशन आईडी पास करनी पड़ेगी राइट. तो जो भी मेरी एप्लीकेशन है, ये फर्स्ट एप्लीकेशन थी तो इसकी एप्लीकेशन आईडी 1 है, लाइक मैंने ऐसे सेट किया कि इसकी 1 होगी इसकी 2 होगी, तो मैं साथ में वो एप्लीकेशन आईडी पास कर रहा हूँ ठीक है. तो ये सब चीज़ें आप नेविगेशन की लाइब्रेरी के थ्रू कर सकते हो. ये एप्लीकेशन फ्रैगमेंट डायरेक्शंस थी और इसमें एक एक्शन था, एक्शन एप्लीकेशन फ्रैगमेंट टू एप्लीकेशन डिटेल फ्रैगमेंट ठीक है. तो वो यहाँ ऑन क्लिक से हैंडल कर दिया. सो दिस इज़ हाउ ईजी इट बिकम्स विद योर नेविगेशन लाइब्रेरी. अगर किसी के पास पुरानी हिस्ट्री होती है ऐप डेवलपमेंट की, तो अगर वो कर रहे होते पहले से, तो उनको पता होता ये काम पहले काफ़ी टफ था ठीक है. बट नेविगेशन लाइब्रेरी जिस पे बेस्ड बेसिकली ये एंड्रॉयड स्टडी जैम से आपकी जेट पैक लाइब्रेरीज के ऊपर ही है मोस्टली. सो फिर वो सब चीज़ें आप देख लो, वो काफ़ी आसान कर देती है सब ठीक है. तो यहाँ मुझे एक डेटा पास करना था एप्लीकेशन आईडी का, सो आई नीड टू ऐड दैट हेयर इन नैप ग्राफ ठीक है. तो मैंने यहाँ क्या किया था, ये एक्शन है मेरा कूल. सो इसमें मैं आपको कोड दिखाता हूँ. एप्लीकेशन फ्रैगमेंट टू एप्लीकेशन डिटेल फ्रैगमेंट ठीक है. तो ये वाला एक्शन इसके साथ एक मिनट डेटा भी सेंड कर रहा हूँ. ओके ये एप्लीकेशन डिटेल फ्रैगमेंट में, व्हेन यू कम टू एप्लीकेशन डिटेल फ्रैगमेंट, तो यहाँ पे हम एक आर्ग्यूमेंट भी पास कर रहे हैं, दैट इज एप्लीकेशन आईडी. तो मैंने बोला ना 1 2 करके कुछ एप्लीकेशन आईडी होगी, सो फॉर दैट आई हैव ऑल्सो वन आर्ग्यूमेंट हेयर. तो जस्ट मैं यहाँ पे मेंशन कर देता हूँ कि मैं कौन सा वेरिएबल पास कर रहा हूँ, वो किस टाइप का है. जैसे आप इंटीजर पास कर सकते हो, स्ट्रिंग पास कर सकते हो ना. सो आई थिंक ये तो आप लोगों को प्राइमरी डेटा टाइप से पता ही होंगे, मोस्टली हर लैंग्वेज में सिमिलर होते हैं ठीक है. तो आप इंटीजर पास कर रहे हो कि स्ट्रिंग पास कर रहे हो, सो आप वो सब यहाँ पे मेंशन कर सकते हो. देन इट बिकम्स वेरी सिंपल विद दिस ठीक है. आप यहाँ जस्ट मेंशन करते हो कि क्या वेरिएबल का नेम ठीक है. तो यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी था, सो आई पास दैट और वो उसने अपने आप नेविगेशन पूरा हैंडल कर लिया. तो अभी तो मैंने इसको थोड़ा सुंदर बनाने के लिए ये हेडिंग्स वगैरह खुद से डाली है, वरना ये जो नेविगेशन लाइब्रेरी है दिस ऑल्सो चेंजेस नेम ऑफ द टूल बार. जैसे आप लोग अगर व्हाट्सएप यूज़ करते हो तो फर्स्ट स्क्रीन पे जो टूल बार होता है उसमें व्हाट्सएप लिखा रहता है राइट. फिर आप किसी टाइल पे क्लिक करते हो तो यूज़र का नेम उसकी फ़ोटो बनी होती है, टूल बार बोलते हैं उसको. सो उन सब की जो टाइटल्स हैं वो भी नेविगेशन लाइब्रेरी से अपने आप चेंज है. सो दिस इज़ बेसिकली योर दिस वॉज बेसिकली अबाउट योर नेविगेशन लाइब्रेरी. सो किस किस चीज़ के लिए यूज़ आती है, फर्स्ट आपकी स्क्रीन्स के बीच में नेविगेट करने के लिए, जो हमने यहाँ देखा सिंपल नेविगेशन, कोई डेटा पास नहीं किया है, बस इस स्क्रीन से उस स्क्रीन पे आ गए. और सेकेंड जैसे ये वाला नेविगेशन था, इसमें हमने साथ में डेटा भी पास किया राइट, एप्लीकेशन आईडी पास की साथ में. तो उस एप्लीकेशन आईडी जब पास की ना, तो उस स्क्रीन पे आने के बाद, अभी आप लोगों को एसक्यूएल डेटाबेस के बारे में नहीं पता होगा, बट यू कैन डू समथिंग सिमिलर टू वॉट देर इज समथिंग लाइक सेलेक्ट एस्टेक फ्रॉम एप्लीकेशन टेबल वेयर एप्लीकेशन आई डी इज इक्वल टू दिस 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 ओके. तो उसके लिए मुझे एप्लीकेशन आई डी की ज़रूरत थी, तो इसलिए मैंने वहाँ यहाँ से एप्लीकेशन आई डी पास कर. सो आई विल शो यू अबाउट रूम डेटा बेस ओके. आई एम नॉट श्योर कि आप लोगों ने डेटा बेस के बारे में कितना पता है, कितना जानते, बट लेट्स सी दैट एज राइट. सो वी आर कवरिंग दैट, सो हम रूम डेटाबेस के बारे में भी देखते हैं, है ना. ठीक
ठीक है, सो बेसिकली यहाँ अगर कोई यूज़र अपनी एप्लीकेशंस डाल रहा है सो देयर शुड बी अ वे टू स्टोर ऑल दैट राइट. तो मैंने यहाँ कंपनी नेम डाला था और जॉब रोल डाला था, आपका जॉब का स्टेटस डाला था, साथ में कुछ नोट्स अटैच किए तो वो है ना, और आपकी कब क्रिएट हुई, तो यहाँ मैंने 2 जनवरी 2022 7:36 है ना शाम को डाला. ठीक है, तो ये सब डेटा स्टोर करना है मुझे. सो फॉर दैट आई हैव अ लोकल डेटा बेस, यानी ये सब जो डेटा है ये मेरे डिवाइस में स्टोर है, किसी एक्सटर्नल डेटाबेस में स्टोर नहीं है राइट. तो उसके लिए हमारे पास एक सर्विस होती है क्रूम डेटाबेस करके, एक लाइब्रेरी होती है विच मेक्स ऑल ऑफ दैट ईजियर. कूल, सो एंड्रॉयड इज ऑल्सो ट्राइंग टू मेक इट ईजियर फॉर अस द डेवलपर्स है ना, जिससे आपका काम आसान हो जाए और फास्ट हो जाए राइट. एप्लीकेशन डेवलपमेंट एक्चुअली एंड्रॉयड नेटिव एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट इज टफर देन योर क्रॉस प्लेटफॉर्म लाइक फ्लटर डेवलपमेंट. कूल, तो इसलिए ऐसी चीज़ें यूज़ करना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है राइट. जैसे जेट पैक लाइब्रेरीज है तो हम नेविगेशन हमने यूज़ किया, रूम डेटाबेस यूज़ किया, सो दैट मेक्स इट ईजियर फॉर अस टू मेक सच ऐप्स. तो यहाँ पे मैंने डेटा स्टोर करने के लिए एक डेटाबेस का यूज़ किया है, SQLite डेटाबेस का यूज़ किया है, SQLite डेटाबेस राइट. सो SQL शायद किन लोगों के पास 12th क्लास में कंप्यूटर साइंस थी, मेरे पास थी, तो SQL के बारे में आई गेस पढ़ा होगा, SQL क्वेरीज लिखते थे, पढ़ा था क्वेरीज SQL. कूल, तो वैसा ही डेटाबेस हमारे पास एंड्रॉयड में भी होता है. जिन्होंने नहीं पढ़ा, बेसिकली SQL स्ट्रक्चर्ड क्वेरी लैंग्वेज होती है. कूल, तो आपके पास डेटाबेस होते हैं, अगर उससे आपको डेटा लेना है मतलब शो कराना है या इंसर्ट करना है डिलीट करना है, बेसिकली डेटा के रिलेटेड काम करना है, सो आपके पास SQL डेटाबेस होता है. सो सिमिलर SQL डेटाबेस हमारे पास एंड्रॉयड में भी होता है. ठीक है, तो उसको हैंडल करने के लिए यू कैन चेक दिस आउट, यू कैन सी एवरीथिंग ऑन इंटरनेट. कूल, देख सकते हो आप इसके बाद जाके दो चार चीज़ें है ना, आप लोग ये यूनिट्स चेकआउट कर सकते हो है ना, एंड्रॉयड डेवलपमेंट सीखना चाहता है कोई तो ये आपको एकदम स्टार्टिंग से एक्चुअली अच्छी यूनिट्स हैं. किसी को अगर सच में सीखना है एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट, सो यू कैन डायरेक्टली गो थ्रू दीज यूनिट्स वन बाई वन. ठीक है, तो आपको कॉटलिन बेसिक से लेके कुछ एडवांस टॉपिक भी हैं यहाँ पे राइट. सो आप लोग ऐप्स बना सकते हो. कूल, तो हमारे एंड्रॉयड में भी SQL डेटाबेस होता है, तो उसको यूज़ करने के लिए हमारे पास एक लाइब्रेरी है रूम डेटाबेस की राइट. दिस इज डेटा परसिस्टेंस कीप्स योर ऐप वर्किंग थ्रू एनी डिस्ट्रप्शन टू एसेंशियल नेटवर्क. ठीक है, तो मतलब वही है कि जैसे मैंने एप्लीकेशन ऐड की तो आई वांटेड टू बी डिस्प्लेड एवरी टाइम यूज़र ओपन्स दिया, ऐसा नहीं कि मैंने एक बार अभी दिखाने के लिए तो दिख गई मुझे ऐप में वो चीज़, बट मैंने ऐप क्लोज की तो डेटा गायब हो गया राइट. सो फिर तो यूजलेस हो जाएगी है ना. आपने किसी को मैसेज किया तो आपको तो यहाँ शो हो गया कि मैसेज चला गया, बट एक्चुअली मैं ना मैसेज गया ना आपके पास वापस आपको दिखा, तो यूज़लेस. तो उस काम के लिए डेटा परसिस्टेंस के लिए हम रूम डेटाबेस यूज़ कर रहे हैं. ठीक है, तो SQL इंट्रोडक्शन टू SQL रूम एंड फ्लो वगैरह वगैरह यहाँ पे बताया गया. सो अगर कोई सच में सीखना चाहता है तो यू कैन गो थ्रू दीज यूनिट्स. फिर से एक बार वो URL बता देता है ना, g.co/android/basics. ठीक है, कोई चाहे तो सीख सकता है एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट. कूल, तो यहाँ पे हमारे पास डेटाबेस होता है SQLite डेटाबेस, और SQLite डेटाबेस के साथ वर्क करने के लिए उसे ईजियर बनाने के लिए हमारे पास एक लाइब्रेरी है कॉल्ड रूम डेटा रूम लाइक इट इज़ कॉल्ड रूम. ठीक है, तो इसके यूज़ करके हम आसानी से डेटाबेस इंट्रैक्शन कर सकते हैं एंड्रॉयड में. कूल, तो अभी हम यहाँ पे क्या क्या काम कर रहे थे डेटाबेस से रिलेटेड. एक तो मैंने आपको एप्लीकेशन इंसर्ट करके दिखाई राइट, और दूसरा मैं यहाँ पे एप्लीकेशन शो कर रहा हूँ है ना, तो इसके लिए कुछ क्वेरीज लिखी हैं मैंने. अब इस एप्लीकेशन में पर्टिकुलर एप्लीकेशन का डेटा शो कर रहा हूँ. ठीक है, तो ऑल ऑफ दीज क्वेरीज आई हैव रिटन हियर. मैं आपको स्टार्टिंग से बताऊंगा, सो आई थिंक इट वुड बिकम डिफिकल्ट. इफ़ यू वर ट्राइंग दोज यूनिट्स देन यू विल नो ऑल ऑफ दिस ऑलरेडी, अदरवाइज इफ़ यू डोंट नो ऑलरेडी देन यू कैन फर्स्ट गो थ्रू दोज यूनिट्स एंड देन यू कैन गो थ्रू दिस प्रोजेक्ट, देन आई थिंक यू विल अंडरस्टैंड. ठीक है, तो यहाँ पे हम अपने डेटा पे जाते हैं. सो दिस इज़ बेसिकली हाउ आर एप्लीकेशन लुक्स. कितने लोगों के अभी करिकुलम में क्लासेस वगैरह के बारे में पढ़ चुके हो, क्लासेस वगैरह के बारे में, क्लास ऑब्जेक्ट्स? हाँ, मैं ड्रेस स्कूल में पढ़ा था क्लासेस वगैरह. और कॉलेज में पढ़ाया गया अब तक? नहीं नहीं, कॉलेज में तो लोग खुद से पढ़ रहे हैं तो वो लोग पता है थोड़ा बहुत. अरे नाइस, ओके. तो यहाँ पे ऐड किया उन्होंने ना कार्तिक पंत लिंकडन, तो अगर आप चाहो तो लिंकडन कनेक्ट कर सकते हो ना, मैसेज कर सकते हो.
बाकी आप लोग GDSC की वेबसाइट देखोगे तो वहाँ पे आपके और भी सीनियर्स हैं जो काफ़ी अच्छा कर रहे हैं ना। हमारी इशिका मैम है, शी इज़ GDSC लीड, सो सब लोग काफ़ी काम कर रहे हैं, तो आप उन सब से कनेक्ट कर सकते हो, राइट? उन सब से पूछो अपने डाउट्स वगैरह, वो सब कर सकते हो। ठीक है, तो फिलहाल क्लासेस के बारे में अगर नहीं सीखा तो क्लास इज़ अ रिप्रेजेंटेशन ऑफ सम रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट। जैसे यहाँ पे हमारी एक एप्लीकेशन थी रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट, राइट? तो अब इस एप्लीकेशन के पास क्या क्या एट्रीब्यूट्स थे। लेट से मैं हूँ, मैं इंसान हूँ, राइट? ह्यूमन। तो मेरे क्या क्या एट्रीब्यूट्स हैं, मेरा नाम है, मेरी एज है, राइट? तो मैं उसके लिए कैसे वेरिएबल बना सकता हूँ, वैल नेम, स्ट्रिंग डेटा टाइप का मेरा नेम है, राइट? कार्तिक पंत, कूल, ऐसी है मेरी एज है 20 ईयर्स, तो वो इंटीजर हो गया, राइट? तो फिर ऐसे ही आप क्लासेस बनाते हो रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट्स को रिप्रेजेंट करने के लिए, क्लासेस बनाते हो। तो यहाँ हमारे पास रियल वर्ल्ड ऑब्जेक्ट क्या था, एप्लीकेशन। सो इसको हैंडल करने के लिए हमने एक क्लास बनाई कॉल्ड एप्लीकेशन। इसमें हमारे पास क्या है, कंपनी का नेम है, जैसे यहाँ पे हमारा इंस्टाग्राम था, राइट? जॉब रोल है, तो वो क्या था, इन्फ्लुएंसर। देन नोट्स हमने जो ऐड किए इधर, और ये सब जो चीज़ें हैं ये लैंग्वेज स्पेसिफिक है, लेट्स से स्ट्रिंग, फिर उसके बाद क्वेश्चन मार्क है। सो ये सब चीज़ें आप कॉटलिन बेसिक्स वाली अगर यूनिट कवर करो तो आप कैन लर्न फ्रॉम देयर, राइट? सो अगर कोई इंटरेस्टेड है सच में एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट में, है ना, वैसे है तो काफ़ी कूल, राइट? आप अपने लिए ऐप बना सकते हो, अपने घर वालों के लिए ऐप बना सकते हो, अपनी फैमिली के लिए एक चैट एप्लीकेशन बना सकते हो जहाँ सिर्फ आपकी फैमिली बात कर रही है। वैसे उसके लिए आप व्हाट्सएप ग्रुप भी बना सकते हो, बट अगर आपकी ऐप आप यूज़ करेंगे तो वो कितना अच्छा लगेगा, राइट? तो उस मोटिव से स्टार्ट कर सकते हो ऐप डेवलपमेंट, अगर किसी का मन करे, सो यू कैन स्टार्ट डूइंग दैट। ठीक है, तो ये हमारी क्लास जो ये रिप्रेजेंट कर रही है इस एप्लीकेशन को, दिस इज़ ऑल्सो कॉल्ड अ एंटिटी। ठीक है, अगर किसी ने SQL डेटाबेस के बारे में पढ़ा है तो उसको पता होगा देयर वी मेक टेबल्स, राइट? डेटाबेस में टेबल्स होती हैं, किसी को भी पता है टेबल्स डेटाबेस में होती हैं? हाँ बताया होती है। हाँ ठीक है, तो हमारे पास एक डेटाबेस होता है, डेटाबेस इज बेसिकली कलेक्शन ऑफ दीज टेबल्स, राइट? तो यहाँ टेबल्स के अंदर हमारे पास अलग अलग एंट्रीज होती हैं, तो एक एंट्री, एक एप्लीकेशन एक एंट्री हो सकती है एक टेबल के अंदर, राइट? जैसे ये इंस्टाग्राम इन्फ्लुएंसर वाली, तो ये हमारी टेबल के अंदर एक एंट्री हो गई। कूल, अब जिसने SQL पढ़ा था वो शायद रिलेट कर पाएगा आगे। ठीक है, तो वहाँ पे भी हम कुछ क्वेरीज लिखते थे, तो कुछ सिमिलर क्वेरीज लिखते थे शायद, है ना? ये थोड़ी सी ज़्यादा टफ है तो इसको भी छोड़ देते हैं, लेकिन आप ये वाली क्वेरी देखो, किसने पढ़ा था, कौन था जिसने पढ़ा हुआ है, मैंने पढ़ा था। किसी ने हैंड भी रेस किया है, समीत। सो डू यू वांट टू से एनीथिंग और आस्क एनीथिंग? समीत, यस, यू कैन से इफ यू वांट टू टेल एनीथिंग और इफ यू वांट टू आस्क समथिंग। ठीक है, पूछो। तो जिसने पढ़ा था उसको आई थिंक ये थोड़ा सिमिलर लग रहा होगा, राइट? तो यहाँ पे एक क्वेरी लिखी है मैंने, सेलेक्ट एस्टेक फ्रॉम एप्लीकेशन। सो एप्लीकेशंस क्या है, मेरी टेबल का नेम है यार, ठीक है? तो मैंने यहाँ क्या क्वेरी लिखी है, सेलेक्ट एस्टेक फ्रॉम एप्लीकेशंस वेयर एप्लीकेशन ID इज इक्वल्स टू ID। ठीक है, तो याद है आपको, मैं वहाँ मैं डेटा पास कर रहा था एप्लीकेशन ID का, तो वो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ एप्लीकेशन ID पास करने के लिए। सो आई गेट द डेटा, आई सेलेक्ट ऑल द डेटा फ्रॉम एप्लीकेशन टेबल विच मैचेज दिस कंडीशन, राइट? वेयर एप्लीकेशन इज इक्वल टू, एप्लीकेशन ID इज इक्वल टू, लेट्स से 1। ठीक है, तो मैं क्या कर रहा हूँ, अपनी एप्लीकेशन टेबल से उस एप्लीकेशन का सारा डेटा ले रहा हूँ जिसकी एप्लीकेशन ID 1 है। कूल, सो दिस इज वॉट दिस क्वेरी मीन्स। ठीक है, बट सिंपली आप देख रहे होगे कि ये रूम डेटाबेस के बाद आप सिंपली क्वेरी लिखते हो, कुछ फंक्शंस लिखते हो, एंड बाकी सब चीज़ें बैकेंड में अपने आप हैंडल हो जाती हैं, राइट? सो इट मेक्स इट सिंपलर फॉर अस द डेवलपर्स टू कोड ऑल ऑफ दिस। ठीक है, ये सब कुछ थोड़ी सी टफ है बट उतनी नहीं है, कुछ कुछ चीज़ें आपने सीखी होंगी, ऑर्डर बाई, ठीक है, इन, ये सब कुछ कमांड्स होते हैं SQL में आप जो लिखते हो, कूल। सो ये वो सब है। ठीक है, सो दिस वॉज अबाउट योर डेटा बेस। सो बाकी सब चीज़ें हमेशा मोस्टली सेम ही रहती हैं, जैसे यहाँ पे पहले आपको एक डेटा बेस बनाना पड़ता है, तो ये चीज़, ये जो कोड का ये कोड सेगमेंट है जो, ये हमेशा सेम ही रहने वाला है। तो आप कोई भी मोस्टली दूसरी ऐप भी बनाओगे तो उसमें भी ये सब सेम रहेगा। तो अगर आप यूनिट्स कर रहे हो, साथ में आप प्रैक्टिस कर रहे हो, खुद के लिए ऐप्स बना रहे हो, तो ये सब चीज़ें फिर उतनी टफ नहीं रहती, है ना? बाकी अपने पास गूगल तो है ही, और उसमें अपने पास स्टैक ओवरफ्लो जैसी बढ़िया बढ़िया वेबसाइट्स हैं ना, तो वहाँ से आपको जो चीज़ नहीं समझ आ रही वो सब मिल सकती है। सो दिस वे लाइक यू कैन क्रिएट दिस ऐप, और इवन यू कैन वर्क ऑन दिस ऐप, यू कैन कोलेबरेट विद ऑन दिस सिमिलर प्रोजेक्ट, राइट? अब मैं आपको एक चीज़ दिखाता हूँ जो चीज़ आप भी कर सकते हो, ठीक है, इस प्रोजेक्ट में आप कैसे हेल्प कर सकते हो।
जिसको कुछ भी नहीं आता है अभी ये सब, जिसको आता है वेल एंड गुड, यू कैन डायरेक्टली कोलैबोरेट ऑन दैट, यू कैन फिक्स सम इश्यूज, लाइक जैसे ये फिल्टर का बटन तो है बट इट इज़ नॉट फिल्टरिंग, राइट, यहाँ कुछ नहीं हो रहा है एक क्लिक करने पे बेसिकली अभी, ठीक है, तो इसको वर्क कराना है. यहाँ सर्च करने पे आई वांट कि मैं अगर इंस्टाग्राम लिखूँ तो यहाँ पे खाली मेरी इंस्टाग्राम से रिलेटेड जो भी जहाँ मैंने किया वो. तो इफ़ यू आर वर्किंग ऑन एंड्रॉयड ऐप डेवलपमेंट, अगर किसी ने रूम डेटाबेस के बारे में सीखा है सो यू कैन हेल्प विद दैट. अदरवाइज आप लोग क्या कर सकते हो जिसको अभी नहीं आता है उतना, तो आई कैन शो यू हाउ टू चेंज सम कलर्स, राइट. सो आप लोग कलर्स से तो खेल ही सकते हो यार. यहाँ हमारे पास देखो वैल्यूज़ करके एक डायरेक्ट्री होगी, आप जब अगर ये क्लोन करोगे प्रोजेक्ट, और एंड्रॉयड स्टूडियो ज़रूर डाउनलोड करना है ना, उसमें आसान होगा वरना ऐसे टफ रहेगा, ठीक है. तो यहाँ पे कुछ मोड्स होते हैं आप कैसे देखना चाहते हो, तो इस पर एंड्रॉयड पे क्लिक करोगे तो ऐसे ही सिमिलर ट्री स्ट्रक्चर खुलता है हमेशा, ठीक है. इसमें दो मेन डायरेक्टरीज होती हैं, ऐप और ग्रेडल स्क्रिप्ट. ग्रेडल स्क्रिप्ट अभी छोड़ देते हैं. ऐप के अंदर वी हैव दिस रिसोर्स फोल्डर, ठीक है, इट इज़ कॉल्ड रेस. यहाँ पे हमारे पास वैल्यूज़ है, ठीक है. यहाँ कलर्स में आप जाके चेक कर सकते हो. यहाँ पे मैंने कहा ना, एक मेरे पास कलर्स है, एक मेरे पास कलर्स नाइट है, इसकी वजह से आप लोगों ने देखा था कि वहाँ नाइट मोड डार्क मोड में चेंज है. यहाँ पे भी दिखा सकते हैं उसका, एक बार मोड चेंज करके सेटिंग्स. डिस्प्ले डार्क, ठीक है. तो मोस्टली हर एंड्रॉयड डिवाइस में ऐसे ही होता है ना, किसी के में कुछ डिफरेंट है क्या, मोस्टली ऐसे ही रहता है. यहाँ थोड़ा टफ, ठीक है, चलो हो गया काम, ठीक है. तो अब मैं अपनी उस ऐप में जाता हूँ, वहाँ चेंज हो गया होगा. ठीक है, तो डार्क मोड में आ गया. तो ये कैसे काम किया इसने, यहाँ पे देखो मेरे पास दो अलग अलग फाइल्स हैं कलर्स के लिए. एक नॉर्मल है जो कि हमारे लाइट मोड के लिए थी, एक ये नाइट है, ये हमारे डार्क मोड के लिए थी. तो वैसे तो ये आपको करते करते आ जाएगा, बट बेसिकली आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जैसे मुझे एक फ़ाइल डालनी है, लेट्स से मेरी यहाँ डायमेंशंस की फाइल है, राइट, कि कितना मार्जिन रखना है मैंने, उसके लिए एक अलग से फाइल बना रखी. अब मैं चाहता हूँ कि मेरा जब नाइट मोड में जाए तो इनकी कुछ कुछ की वैल्यूज़ चेंज हो जाए, राइट. तो मैं क्या करूँगा, यहाँ वैल्यूज़ पे जाऊँगा, एक नई फाइल बना दूंगा बेसिकली, ठीक है. तो यहाँ पे मैं फाइल बनाऊंगा तो यहाँ ऐड कर दूंगा मैं क्या चाहता हूँ. तो यहाँ पे मैं नाइट मोड के हिसाब से चेंज करना चाहता हूँ, ठीक है. ये मेरी लाइट मोड के लिए थी, ये यहाँ पे होगा यूआई मोड, ठीक है. तो क्या है मेरा यूआई मोड, नॉर्मल नहीं, मैं सॉरी ओके. ये तो ये क्या है कि एंड्रॉयड आपका खाली फ़ोन्स में ही चलता है ना, आपके कार के डॉक्स में, टेलीविज़न में, हर जगह एंड्रॉयड होता है. तो अगर मैं चाहता हूँ कि मेरे कार के अगर डॉक पे ये ऐप चल रही है तो कुछ और हो जाए, तो वो सब भी आप यहाँ से सेट कर सकते हो. अदरवाइज़ यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे यूआई के लिए होगा, ठीक है. तो बेसिकली आप यहाँ नाइट मोड सेलेक्ट करोगे, नॉट नाइट, ठीक है, और नाइट. तो अगर मैं नाइट करके कुछ ऐड करूँगा, जैसे डायमंड्स के लिए एक और फाइल बनाऊँगा, तो मेरी यहाँ सिमिलर फाइल बन जाएगी, ऐसी ब्रैकेट में लिखा होगा नाइट. तो वही मैंने यहाँ पे दो कलर्स की फाइल बना रखी, लाइट मोड के लिए और डार्क मोड के लिए. तो ये सब भी अपने आप हैंडल हो जाता है, जब आपका मोड चेंज हुआ तो उस हिसाब से कलर्स चेंज हो. तो अब आप लोग क्या कर सकते हो, जैसे यहाँ पे लेट्स से मुझे ये बैकग्राउंड अच्छा नहीं लग रहा है कुछ, तो मैं किसी और कलर का बैकग्राउंड करूँ. तो ये अभी हमारा डार्क मोड है, राइट. तो आप यहाँ पे मैंने ट्राई किया है कि नेम सिमिलर हो कि समझ में आए. तो जैसे यहाँ विंडो बैकग्राउंड लिखा होगा, ठीक है. तो हो सकता है किसी को कलर अच्छा ना लग रहा हो और आप लोग कुछ अच्छा बेहतर यूआई डिज़ाइन कर पाओ, तो आप लोग क्या कर सकते हो, यहाँ से कलर चेंज कर सकते हो. जैसे अभी ये कलर है, तो लेट्स से मैं ये कलर कर देता हूँ, अच्छा नहीं लगेगा अभी बट ट्राई कर लेते हैं, ठीक है. तो अब मैं एक बार रन करके देखते हैं. बेसिकली आई एम टेलिंग यू हाउ यू कैन कोलैबोरेट. तो आप लोग क्या क्या कर सकते हो, आप गिटहब रेपो पे चेक कर सकते हो कहीं पे कुछ टाइपोज हैं कि नहीं, अगर टाइपो हैं तो आप उनको रिमूव कर सकते हो, है ना. तो आप लोग गिटहब भी सीख जाओगे, अगर किसी को सीखना है तो गिटहब आप पहले सीखो, फिर ये सब चीज़ें कर सकते हो, राइट. ओके, तो ये देखो अब कलर भद्दा हो गया, बट
ठीक है चेंज हो गया है ना। तो यहाँ पे मैंने वो कलर चेंज किया और उस हिसाब से यहाँ पे बैकग्राउंड, तो आप ये सब कर सकते हो। ये कलर ऐसा चेंज करने का कोई फ़ायदा नहीं हुआ, बट आप लोग अपने हिसाब से देख सकते हो अगर कोई बेटर आप कर सकते हो तो। राइट, सो इस तरह से आप कोलैबोरेट कर सकते हो। बाकी अगर किसी को अब कुछ पूछना है तो आप लोग पूछ सकते हो। वी कैन हैव दैट, वापस आ जाओ। ठीक है सही हो गया ना। तो या किसी को कुछ पूछना है, समीत आप हैंड रेस करके सो गए हो तो आई डोंट नो, बट कुछ पूछना है तो पूछ सकते हो। एनीवन वांट्स टू आस्क एनीथिंग, अदरवाइज 5 मिनट में वैसे 6:30 to 8 का टाइम था तो उसके बाद ओवर हो जाएगा। उससे पहले किसी को पूछना है तो प्लीज आस्क। फ्लटर में और इसके अंदर मेन डिफरेंस क्या है? क्या सॉरी, फ्लटर में और इसके अंदर मेन डिफरेंस क्या है? ओके, फ्लटर आपका क्रॉस प्लेटफॉर्म ऐप्स बनाने के लिए होता है। जैसे अभी जो मैंने आपको ऐप दिखाई वो आपके खाली एंड्रॉयड फ़ोन्स में चलेगी, ठीक है। तो अगर मुझे सिमिलर ऐप iOS के लिए भी चाहिए होगी तो मुझे iOS के लिए अलग से कोड करना होगा। कूल, बट फ्लटर में क्या है कि आपका सेम कोड, आप एक बार कोड लिखते हो वही कोड आपका एंड्रॉयड में भी यूज़ हो जाएगा, वही आपका iOS में भी यूज़ हो जाएगा। आप उससे वेब डेवलपमेंट के लिए भी यूज़ कर सकते हो, उससे आप लिनक्स के लिए ऐप बना सकते हो, है ना, डेस्कटॉप ऐप बना सकते हो। तो वो क्रॉस प्लेटफॉर्म ऐप्स बनाने के लिए बेसिकली यूज़ होता है। उसमें दूसरी लैंग्वेज यूज़ होती है, यहाँ कॉटलिन यूज़ की, वहाँ पे डार्ट यूज़ होती है। सो ऐसे कई सारे डिफरेंसेस। वो क्रॉस प्लेटफॉर्म फ्रेमवर्क है समझ लो, और एंड्रॉयड तो आपका नेटिव एंड्रॉयड डेवलपमेंट है, ठीक है। iOS एप्पल्स एप्पल वो आईफोन्स में जो ऐप होती है ना iOS ऐप्स, उसके लिए राइट। फ्लटर शायद आसान होता है अगर आपको फ्लटर सीखना है। ओके, सो बेसिकली आई डोंट नो आप में से कितनों को पता है, बट IIIT भोपाल और GDSE IIIT भोपाल का बेसिकली एक यूट्यूब चैनल भी है। तो वहाँ पे हमारे पुरानी वर्कशॉप्स और जो भी सेशंस होते हैं उनकी वीडियोस रहती हैं, आज वाली भी होगी मोस्ट प्रोबेबली। सो अगर किसी का मिस होता है या किसी को कुछ सीखना है तो देर आर मल्टीपल वीडियोज़, यू कैन चेक दैट आउट एज। सो वी हैड ऐप डेव वीक एट IIIT भोपाल, ठीक है। प्राइजेस भी थे और हैकाथॉन्स भी थी उसमें। So there we covered, we had a previous session about Flutter app development as well. So you can check those videos out on that YouTube channel. If we can paste that YouTube channel link, then it would be great. So आपको यहाँ से ले सकते हैं। और किसी को कुछ पूछना है? इसी का I think you can stop the recording. We can have.